नमस्ते, आई एम संजय दीक्षित ऑन द साइड लाइन्स ऑफ द जयपुर डायलॉग्स 2022 एंड आई एम हियर विद डॉक्टर आनंद रंगनाथन. वेलकम डॉक्टर आनंद रंगनाथन. टुडे यू प्रोपाउंडेड अ वेरी वेरी इंटरेस्टिंग थियरी अबाउट द हिंदूज बीइंग नाइन्थ क्लास सिटीजन. अर्लियर यू वर सेइंग एट्थ एंड नाउ यू degraded them further and brought them down to ninth. Now, what is the basis of this very, very strange theory? Yes, so I must tell you that 2 months ago, like Vishnu, our good friend Vishnu today, who said, by the by, that Hindus have been reduced to second-class citizens in our country, I used to feel exactly the same, and I suppose everyone did. Then I started checking, and every week, second became third, and third became fourth, and last week it was eighth. And today, Vishnu himself has corrected me and added one more. So now it is ninth class citizens. So what are the other classes? Yes. So why did you keep degrading? Yeah, so basically it's actually quite funny, if it's not tragic. Because when everyone accuses this government and all the Hindus of living in now a Hindu Rashtra, the irony of it, that in this so-called Hindu Rashtra of fascists and bigots and, you know, all those Hindutvavadis and everything, Hindus are so rampantly discriminated against. Now, does it happen that Muslims are discriminated against in Muslim Rashtras? In Saudi Arabia, have you ever seen? It's completely the other way around. Even in Islamic Republic of Pakistan, there is no discrimination against Muslims. But here, there is no discrimination, constitutional or legal or otherwise, against Muslims, against Christians. But against Hindus, the list is now growing. It is nine. And let me recount some of those nine, because audience would like to know, because, you know, this is not just khayali pulao. These are verified, watertight discriminations that week upon week, the Hindus seem to be reducing in their class status. So this is why Hindus are now ninth class citizens. The first one is control of Hindu temples. The government doesn't control the other religious places of worship like it does. तो देखिए secularism के विरुद्ध हो जाएगा ना? हाँ, वो secularism के विरुद्ध हो जाएगा. तो exactly. Secularism के विरुद्ध हम कैसे जा सकते हैं? Yes. हम तो बहुत secular हैं. और अगर आप देखें जब ये कावड़ियाँ पे फूल बरसाती है पुलिस हेलीकॉप्टर से, तो वो आर्टिकल्स लिखे जाते हैं कि ये देखो सेकुलर स्टेट में ये कर रहे हैं. लेकिन जब इंडियन गवर्नमेंट लैक्स ऑफ क्रोर्स लीच करती है हिंदू टेंपल्स से, तब ये सब भूल जाते हैं. और इफ्तार पार्टी, इफ्ताफ पार्टी, हज सब्सिडी. सो यू नो इट्स अनबिलीव. एंड मोर देन द हिंदूज, आई मीन द गवर्नमेंट कंट्रोलिंग द हिंदू प्लेस ऑफ वर्शिप, तो मद्रास हाईकोर्ट में तमिलनाडु गवर्नमेंट इज ऑन रिकॉर्ड सेइंग दैट देर आर 11,999 टेम्पल्स दैट कैनॉट अफोर्ड टू डू कंडक्ट इवन वन पूजा अ डे. ये सिचुएशन है हिंदू टेम्पल्स की इंडिया में. और अदर देन द फैक्ट दैट दे टेक ऑडिट चार्जेस, दे हैव अ लॉट ऑफ अदर एंडाउमेंट एक्ट्स, डिफरेंट स्टेट्स हैव, आंध्र प्रदेश डज, तेलंगाना डज, वेयर दे लीच मनी ब्लेटेंटली कि ये हम प्रोजेक्ट करने जा रहे हैं, इसमें से हम इतना. अभी तिरुपति उन्होंने, मतलब दे मेड इट अ लॉ दैट तिरुपति वुड हैव टू गिव सो मच अमाउंट टू द गवर्नमेंट. बट अदर देन दैट, वेयर द मेजर चंक ऑफ मनी इज नॉट मेड बाय द गवर्नमेंट बट लॉस्ट बाय द हिंदूज, is that the government dictates, according to T.R. Ramesh, who's filed a lot of litigations on this. I've interviewed him. He's an amazing person. The government dictates how much rent the temples would charge. So, you know, and it is a fraction of what the realty, you know, the truth is that they should charge. So you are losing, Hindu temples are losing lakhs of crores. ये तो एक हुआ. ये number one हो गया, ठीक है? Number two is Places of Worship Act. वो सब जानते हैं, 1991 Places of Worship Act, one of the most draconian legislations, जहाँ पे only Hindus have been denied the right to even legally approach the courts to correct historical injustices. मैंने भी चैलेंज करोगे. I'm very thankful that you've done it, and really, but जैसे मैंने आज कहा, ये आग का दरिया है. Everyone is against. उसी जो petition है, उसमें I am an intervener. That's amazing, and really hats off to you. And good luck, but the और अगला आपका. Yes, so एक ये है. तीसरा है कश्मीरी हिंदू रेफ्यूजीज. ओनली इन अवर कंट्री, हिंदू राष्ट्र में 7 लाख कश्मीरी हिंदूज अपने लैंड नहीं वापस जा सकते हैं. 40,000 फॉरनर्स, रोहिंग्याज, मुस्लिम्स कैन गो टू कश्मीर, बट
7 lakh Kashmiri Hindus can't. In the last 3 years, we have rehabilitated only 1500 of them. उसमें से पता नहीं कितने अभी वापस आ गए हैं. 16 lakh mostly Hindus are welcomed in Kashmir as, 16 million mostly Hindu tourists are welcome in Kashmir. Billions in revenue. The government tom-toms that it's been, and it has been the highest revenue making year ever since records began. लेकिन वहां पे अगर रहना हो, डॉक्टर अजय चुंगो ने फ्यूनरल सेक्युलरिज्म एंड टूरिज्म सेक्युलरिज्म, टूरिज्म सेक्युलरिज्म, फ्यूनरल सेक्युलरिज्म, दिस इज द वन. सो दैट इज नंबर 3, यू कांट. नंबर 4 इज अगेन द ड्रेकोनियन वक्फ एट 1995, जहां पे हर चीज, उसको भी मैंने चैलेंज किया राजस्थान. अच्छा, तो आपकी ये प्रोटेक्शन कहां है मुझे ये बता दीजिए. सो सेंट्रल विस्टा इज ऑल्सो बाय द वे वक्फ प्रॉपर्टी. जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम इज 70% ऑफ दिल्ली इज वक्फ प्रॉपर्टी. टेम्पल्स दैट प्रीडेट इस्लाम आर वक्फ प्रॉपर्टी. मतलब ये मजाक चल रहा है. एंड यू नो हाउ ड्रेकोनियन द एक्ट इज. दैट नहीं, ये मजाक नहीं चल रहा है. ये रियलिटी सिर्फ ये है कि आप कुरान नहीं समझते. ये अकॉर्डिंग टू कुरान, ये तो पूरी जो जितनी भी आपकी जमीन है, ये सारी की सारी अल्लाह की प्रॉपर्टी है. यस इट इज. और अल्लाह और उनके जो बंदे हैं उनकी हो सकती है. ये काफिर क्या करेंगे इसमें. यस. So, बाकी जो है वो सेक्युलर फेक्युलर जो लिखा गया है वो भी. नंबर 4. नंबर 5 इज हिंदू कोर्ट बिल, शबरीमला जजमेंट्स. ये सब जो जजमेंट्स जाती हैं अगेंस्ट, सिर्फ परसीव डिस्क्रिमिनेशन ऑफ हिंदूज के अगेंस्ट जाती हैं ओवरटर्न करने के लिए. मुस्लिम लॉ को कोई टच नहीं करता है. नो वन इज वरीड अबाउट द फैक्ट दैट कैथोलिक वुमेन कैन नॉट बी ऑर्डेन्ड एज प्रीस्ट. नो वन इज वरीड अबाउट द फैक्ट दैट ह्यूज चंक ऑफ मुस्लिम वुमेन traditionally are not even allowed to go to the sanctum sanctorum, the mosques. The High Court of Kerala, if I'm not mistaken, threw out a PIL. वो discrimination नहीं लगता इनको. लेकिन perceived discrimination, जहाँ पे only in one Shabrimala temple, a menstruating woman is not allowed because of the deity's humble wish. The other Shabrimala temples, menstruating women can go. There are Hindu temples where men are not allowed to go. Yes. ये कौन सी डिस्क्रिमिनेशन है? हमारा ब्रह्मा मंदिर है. करेक्ट करेक्ट. अंदर पुरुष नहीं जा सकते. अभिजीत गया हुआ है, कल जाके विजिट करके आया है. बट दैट्स अ डिफरेंट मैटर ऑल टुगेदर. एंड अभिजीत इज वॉचिंग. आई एम फैक्चुअली करेक्ट. यू डिड गो टू द ब्रह्मा टेम्पल यस्टरडे. यू आर अलाउड एंट्री. सुशांत वॉज नॉट अलाउड. तो वो उनकी लड़ाई हो गई कि मैं क्यों नहीं जा सकता. तो अभिजीत ने कहा मैं आई एम अ वुमन. सो देन द आरटीई एक्ट, इसको भी तो चैलेंज नहीं किया आपने. आरटीई एक्ट तो अब सुप्रीम कोर्ट ने उसके ऊपर मोहर लगा चुकी है. उनकी 9 जज बेंच, तो अब उसको क्या चले. कुछ नहीं. आई मीन इट इज वन ऑफ द मोस्ट डिस्क्रिमिनेटरी थिंग. और इस पे कल मुझे ऑडियंस में ही किसी एक विवेश है, उन्होंने आर्टिकल 30 और आर्टिकल 28 कोर्ट करने को कहा. एंड ब्लेटेंट डिस्क्रिमिनेशन. सो नो रिलीजन इंस्ट्रक्शन शैल बी प्रोवाइडेड इन एनी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन होल्ली मेंटेन्ड आउट ऑफ स्टेट फंड्स. फर्स्ट ऑफ ऑल इज अ कंप्लीट लाई. एज यू नो, so many state governments are running madrasas. UP was till now, even still is. Aligarh Muslim University. Correct, correct. मतलब this is just depressing. तो हमारे प्रधानमंत्री ने कहा था कि ये important भारतीय भारत के स्वतंत्रता आंदोलन का केंद्र बिंदु यानी epicenter. उसको मैंने करेक्ट किया था. भारत के, पाकिस्तान के, पाकिस्तान के स्वतंत्रता का था ये, not भारत के. It's crazy. And the government will decide only for Hindu schools. 25% reservations for EWS, decide the kind of teachers, it can. So, what are we doing? Then, the seventh was, luckily, as I said, communal violence bill. Ye draft stage pe reh gaya. Bach gaya. So, technically, hum ninth ki jagah 8th ho. Haan, matlab, par ye soch batata hai. ये सोच ये बताता है कि अगर government, और I don't know, मैंने ये कहा कि ये मोदी जी ने नहीं आने दिया. मतलब ये भी मुझे लगता है मिस्टेक से, मतलब उनको शायद ध्यान में नहीं रहा कि ये लाना है बिल, वरना वो ले भी आते. अभी ये अश्विनी उपाध्याय जी अपने ही मेंबर को उन्होंने फटकारा है, गवर्नमेंट ने फटकारा है कि आप ये PIL क्यों यहाँ दर्ज कर रहे हो. एंड दैट वाज टू ब्रिंग इक्वालिटी एंड UCC एज सून एज पॉसिबल. उपाध्याय जी ने कोट किया है कि अपनों ने ही हमें मारा है. ही ट्वीटेड सम कपलेट. उनके ऊपर कॉस्ट लगाने के लिए बोला. कॉस्ट लगाने, दैट्स राइट, कॉस्ट लगा. सो मे बी इट वॉज बाय एन एरर that the Modi government did not bring the communal violence bill, but it is so discriminatory that in an event of any communal riot, only the majority will be held responsible and persecuted. It's just absolutely crazy. आज का आपको संभवतः पता नहीं होगा कि आज
बीजेपी के जो अध्यक्ष हैं नड्डा जी ने, उन्होंने स्टेटमेंट दिया है कि हम सारे इलीगल वक्फ प्रॉपर्टी अच्छा सर्वे कराएंगे। स्मॉल स्टेप, बेबी स्टेप, बट लेकिन वो कैसे कहा तो इसलिए आप जो आज कह रहे थे ना कि टॉप डाउन ही होता है, लेकिन टॉप डाउन का जो रास्ता है वो मुझे लगता है कई बार बॉटम अप से जाता है। यस, बॉटम अप जरूरी है, लेकिन कई लोग सोचते हैं कि बॉटम अप 70 होना चाहिए, टॉप डाउन 30, एकदम आई थिंक बॉटम अप शुड बी 15, मैक्सिमम 10-15। रियल चेंज आएगा, जैसे जग्गी वाज़ सेइंग टुडे कि हर हिंदू एक एक रुपया कंट्रीब्यूट करे। भाई गवर्नमेंट ने 7 लाख करोड़ रुपए रोके हुए हैं, 300 करोड़ ऐसे फेंक देती है गवर्नमेंट की, देखो भाई कॉरिडोर बना लिया हिंदुओं के लिए। मैं एग्जांपल दूं आपको, जैसे बॉलीवुड का एग्जांपल लीजिए, बॉलीवुड जो है ये बॉटम अप का एक बहुत ही मुझे लगता है उत्तम उदाहरण है। ओ यू मीन शेपिंग द वे द माइंड थिंक्स। जी, जो जो बॉलीवुड की ऐसी तैसी की है वो पूरी तरह से पब्लिक ने की है। सरकार तो अभी भी शाहरुख खान और सलमान खान और उनको जो है वो बड़े प्रेम से और बहुत ही उनके बिल्कुल एक तरह से दत्तक पुत्र हैं वो सारे के सारे। बट आई थिंक इसमें बहुत सारे और रीजंस भी हैं। आई थिंक पब्लिक जनरली जा नहीं रही बाहर, कोविड आ गया बीच में, आई डोंट नो व्हाट द रीजंस आर। आई वुड लाइक टू बिलीव सो दैट पीपल हैव सीन थ्रू दिस फसाड, बट आई डाउट इट। आई थिंक एक फिल्म आएगी बढ़िया और फिर से वो नॉर्मल वो हो जाएगा। कोशिश तो ये लोग कर रहे हैं, लेकिन आजकल हम लोग भी उसको तुरंत हवा निकाल देते हैं। यस यस, हवा निकालने पंचर कर रहे हैं आप। पंचर कर देते हैं। देन द 8th वन वाज द ऑल द रोड्स एंड इंस्टीट्यूशंस नेम्ड ऑन द बारबेरियंस, द फेस्टिवल्स बीइंग सेलिब्रेटेड, टीपू फेस्टिवल, औरंगजेब रोड, ये सारे। आई ग्रीट पीपल ऑन द ओकेजन ऑफ सेंट जेवियर्स बर्थडे, आई ग्रीट, चादर चढ़ा के आ रहे हैं। तो मतलब ये क्या दर्शाता है आपको कि यू नो यू आर एब्सोल्युटली इग्नोरेंट अबाउट द जेनोसाइड दैट वाज परपेट्रेटेड। आज विक्रम ने कहा कि 80 मिलियन पॉपुलेशन प्लमेटेड, 2.5 मिलियन विमेन वर ऑक्शन्ड एज स्लेव्स, द मोस्ट ब्लडीएस्ट इवेंट इन ह्यूमन हिस्ट्री, नॉट जस्ट इंडियन हिस्ट्री, एंड यू स्टिल वेनरेट दोज पीपल। विल ड्यूरेंट्स फिगर एंड केएस लाल कॉरोबोरेटेड देम। And the ninth that has been added today is courtesy Vishnu, section 494 of IPC. Yes. Where a Muslim who marries twice will not be prosecuted, but a Hindu if he does would be. So these are the nine. लेकिन आपको लगता नहीं है कि अभी मोदी जी ने पंच प्रण 5 resolutions लिए थे और उसमें से एक था कि गुलामी की मानसिकता दूर करना? नहीं, अब वो the proof of the pudding is in the eating. Now I don't know whether Modi ji likes pudding, but he certainly hasn't eaten it as yet. You know? He likes shurma. He likes, okay. Yeah. So wo proof ka proof dena padega fir. Okay. But I mean the bottom line is, ye kaisa Hindu rashtra hai, jahan pe itni blatant discriminations ho rahi hai Hinduon ke against. So by corollary, someone who is alleging that we are living in a Hindu rashtra, you must welcome him, invite him to prove us otherwise. Right. So thank you very much. Thanks very much. बहुत बहुत धन्यवाद. Thank you. And thank you for inviting me, Sanjay ji, for this wonderful gathering. I've learned so much. Thank you for coming. और इसी के साथ इसको हम यही समाप्त करेंगे. जय हिंद, वंदे मातरम. Thank you.